Hello students, welcome you all to the platform of EduVentures Learning. Today we will be discussing about reproduction in human beings. Before this video, we have made several videos regarding all the chapters of your biology standard 10 specially related to the books of NCERT. CBSE standard students mostly prefer NCERT books. But these chapters, these topics are equally important for ICSE board students as well. So all the students can take benefits from these videos and learn very nicely and efficiently in their own comfort zone. So all the links that are related to standard 10 biology chapters, I will include them in the description column. Down, you can go there, access to our channel, subscribe, share with your friends. If you like the video, please press the like button and continue watching these videos as they are very much beneficial for you. We work very hard just to give the benefit of all these things to you guys to make the studies more interesting and economically good for you as well. So starting with reproduction in humans today, what is reproduction? What is the definition of reproduction? So reproduction is the process by which all organisms multiply in number and increase their population. In short, reproduction ek aisa process hai jisme people multiply, like a female and a male multiplies or combine to give birth to the new ones. Or else the second definition is reproduction is the biological process. Reproduction jo hai, ek biological process hai of producing its own offspring of the same kind. Same kind is very much important part to remember because a dog can give birth to a dog only. A human being can give birth to a human being only. So जैसा लिविंग ऑर्गेनिज्म रहेगा सिमिलर टाइप ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म को वो रिप्रोड्यूस करेगा. इट इज डन वन ऑफ द एसेंशियल प्रोसेस दैट हेल्प्स इन प्रोवाइडिंग द कंटिन्यूएशन ऑफ द स्पीसीज जनरेशन आफ्टर जनरेशन. इफ द प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन विल नॉट हैपन द कंटिन्यूएशन ऑफ स्पीसीज फ्रॉम जनरेशन टू अनदर जनरेशन इज नॉट पॉसिबल एट ऑल. Giving birth to you involves a lot of strategies and the plannings, but continuation of species is very much important for maintaining the biological cycle. Agar hamara human beings ka, for example, we are taking human beings, to agar human beings ka continuation na ho, agar hum jaise species ka continuation na ho, generation after generation hamara birth na ho, to ye problem bahut zyada ho jayegi ki earth mein ye species like human beings exist hi nahi karenge agar reproduction na ho to. Coming next, sexual reproduction in humans. For sexual reproduction, it is very important to have the male and female gametes. The fusion of these two gametes to form a zygote is the initial step for the process of fertilization. As we have discussed before, for the process of sexual reproduction, the fusion between a male gamete and a female gamete is very much important. So, regarding that, it is written as female plus male gamete when gets fused, fusion hota hai, to yahan pe form hota hai zygote ka, and then zygote after neutralization and different processes, it becomes embryo. So it's a very much important process jisme ye initial step hai. Female gamete aur male gamete ka fusion jo hota hai wo initial step hai, first step hai for the process of fertilization. Now coming to the male reproductive system. अब क्योंकि human beings जो है वो two types के ही होते हैं, एक होते हैं female, एक होते हैं male. तो जो female reproductive system है, जो या फिर जो male gametes reproductive system है, वो क्या है, उसमें कौन कौन से part हैं और वो किस तरह से हमारे लिए work करता है, we will be discussing about that today. The male reproductive system includes testes, scrotum, spermatic ducts,
sex glands and the penis. जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसमें ये कुछ पार्ट्स हैं जो इंक्लूडेड होते हैं, जैसा हमने पढ़ा है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में च्यू करने के लिए टीथ है, स्वैलो करने के लिए नेक है, डाइजेशन के लिए बहुत सारी चीजें हैं जैसे स्टमक है, वीन्स है, वेली है, तो ये सारी चीजें जैसे आती हैं उसी तरह से हमारे रिप्रोडक्शन के प्रोसेस में भी मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ये सारे पार्ट्स आते हैं. All these organs work together to produce sperms, male gamete and other components of semen. ये सारे जितने भी products बनते हैं हमारे male reproductive part में, इन सब का अपना अपना एक अलग role है reproductive system में. Sperms का, as you know, sperms contain male gametes, जो कि बहुत जरूरी होते हैं इन द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन. यही मेल गैमेट्स होते हैं जो आगे जाके फ्यूज होते हैं फीमेल गैमेट्स के साथ और फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं. पीनिस एंड यूरेथ्रा आर अ पार्ट ऑफ रिप्रोडक्टिव एंड यूरिनरी सिस्टम्स. पीनिस और यूरेथ्रा ऐसे दो पार्ट्स हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जो कि रिप्रोडक्टिव और यूरिनरी सिस्टम दोनों में ही इंक्लूड होते हैं. क्यों? क्योंकि पीनिस का जो वर्क है और यूरेथ्रा का जो वर्क है वो रिप्रोडक्शन के लिए भी बहुत जरूरी है और यूरिनरी सिस्टम के लिए भी बहुत जरूरी है. स्क्रोटम, ये एक ऐसा स्किन है जो हमारे टेस्टिस को कवर करके रखता है. सेमिनल वेसिकल्स, वैस डिफरेंस, टेस्टिकल्स एंड प्रोस्टेट कॉन्स्टिट्यूट ऑल द रिमेनिंग रिप्रोडक्टिव सिस्टम. तो इन दोनों के सिवा, आई मीन पीनिस एंड यूरेथ्रा के सिवा, ये कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जो हमारे कंप्लीट मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होते हैं. द पीनिस हैज अ रूट दैट इज कनेक्टेड टू द स्ट्रक्चर ऑफ बोथ द पेल्विक बोन्स. पीनिस का एक ऐसा एंड होता है, एक ऐसा रूट होता है जो दो स्ट्रक्चर्स से जाकर के कनेक्टेड होता है, और वो दो स्ट्रक्चर्स हैं पेल्विक बोन्स एंड लोअर एब्डोमिनल. Glands that has a cone-shaped end, जिसका एक cone-shaped end होता है. Urethra's opening is the channel that carries semen. Suppose this is penis, that is your penis. यहाँ पे एक opening होती है जिसके through हमारा semen, sperms या फिर urine body के out आता है. The base of the penis is known as corona. Don't get it confused with the coronavirus. Coronavirus is totally different. This corona is totally different. This is the base of the penis. In the picture, you can clearly see the different parts of the male reproductive system. That is pubic bone, prostate gland, this part, seminal vesicle, epididymis, testis, this pink thing is called testis or testicles. इसके ऊपर का ये layer of skin जो कि बहुत thick होता है, that is scrotum. This is penis. Penis three parts में divided होते हैं. We will study about it. Penis, then spongy urethra. यहाँ पे होती है वो opening जहाँ से हमारा urine, sperm या फिर semen body के बाहर आता है. This is the opening of the penis. Ductus deferens and the bladder. यहाँ पे हमारा यूरिन कलेक्ट होता है, जो पानी हमारा किडनी से प्योरिफाई होके यूरिन का फॉर्म बनाता है वो यहीं पे फिल्ड अप हो जाता है. जब ये ब्लैडर पूरा भर जाता है तब हमें यूरिनेशन वाली फीलिंग आती है, वी फील लाइक गोइंग एंड पी. तो ये फिल हो जाने के बाद यहाँ से ये नर्व जो आपको दिख रहा है, दिस नर्व, इसके थ्रू हमारे यूरेथ्रा तक नर्व्स, इस नर्व्स में आती है हमारी यूरिन एंड दिस ओपनिंग के थ्रू बाहर आ जाती है. तो दिस इज द होल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑफ मेल्स. ये मेल्स के रिप्रोडक्टिव सिस्टम है. नाउ ये जो पार्ट्स हमने पढ़े उनके बारे में एक शॉर्ट ग्लिम्स लेते हैं. पीनिस, इट इन्वॉल्व थ्री सिलिंड्रिकल स्पेसेस ऑफ इलेक्ट्रिकल टिश्यू. ये जो मैंने आपको कहा, ये तीन जो पीनिस है ये तीन स्ट्रक्चर से बनते हैं, सिलिंड्रिकल स्पेसेस से बनते हैं, जो कि इलेक्ट्रिकल टिश्यू से बने होते हैं. इलेक्ट्रिकल का मतलब होता है दे कैन बिकम स्ट्रॉन्ग, दे कैन बिकम लूज, वो बहुत फर्टाइल होते हैं. द टू विच आर लार्जर, दो ऐसे टिश्यूज होते हैं सिलिंड्रिकल स्पेसेस में जहां पे जो बहुत लार्ज होते हैं, और एक होते हैं छोटे. उन तीनों का नाम है, नंबर वन का जो सबसे बड़े होते हैं दैट इज कॉर्पोरा, देन कैवर्नोसा, एंड देन द लास्ट इट इज साइनस. प्लीज रिमेंबर दीज थ्री नेम्स, दैट इज कॉर्पोरा,
cavernosa and sinus called corpus spongiosum covers the urethra. ये ऐसा तीन चीज है जिनको मिलाकर हम लोग बोलते हैं corpus spongiosum, और वो urethra को पूरी तरह से कवर करके रखता है. As you can see, ये जो हमारा पाइप था वो था urethra, और चारों तरफ से ये पार्ट ये पार्ट ये पार्ट इसे हर तरफ से कवर करके रखा हुआ है. द पीनस बिकम्स रिजिड, द पीनस बिकम्स टाइट एंड रिजिड व्हेन दीज स्पेसेस आर फिल्ड बाय द ब्लड. जब इन स्पेसेस में ब्लड भर जाते हैं तो ये जो पीनस होता है वो बहुत रिजिड हो जाता है. स्क्रोटम, इट इज अ सैक ऑफ थिक स्किन दैट प्रोटेक्ट्स एंड सराउंड्स द टेस्टिस. In the picture you can see, ये हमारे testes हैं और ये जो skin हमारा होता है बाहर की तरफ जो testes को covered करके रखता है उसको हम लोग बोलते हैं scrotum, और ये बहुत ज्यादा thick होता है. क्यों thick होता है? ताकि हमारे testes को बहुत strongly ये cover दे सके, shield दे सके, और जो outer temperature है, जो हमारे बॉडी का आउटर टेम्परेचर है उससे कई ज्यादा ठंडा टेम्परेचर यहाँ पे रह सके. ठंडा टेम्परेचर क्यों रह सके? क्योंकि यहाँ पे क्रिएट होता है स्पर्म. अगर ये प्लेस गर्म हो जाएगा, इसको वो प्रॉपर कंडीशन नहीं मिलेगा, टेम्परेचर नहीं मिलेगा, तो यहाँ पे स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं होगा. द मसल्स इन द वॉल अलाउ द टेस्टिस टू हैंग फार फ्रॉम द बॉडी टू श्रिंक टू पुल देम क्लोजर फॉर प्रोटेक्शन एंड वॉर्मथ. ये जो टेस्टिकल्स होते हैं ये हमारी बॉडी से एक लटके हुए पार्ट होते हैं, बहुत दूर में होते हैं, अटैच नहीं होते हैं, इसलिए ताकि वो हमारी बॉडी के नीड के अकॉर्डिंग श्रिंक कर सकें, पुल कर सकें और हमारी बॉडी को वॉर्मथ और प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकें. Coming next to testes, they are the oval bodies. Testes जो होते हैं हमारे वो होते हैं oval bodies. As you can see here, oval shape होते हैं, around 1.5 to 3 inch in length. इनका length 1.5 से लेके 3 inch तक का हो सकता है. Generally, the left testis hangs slightly lower than the right one. और जो in picture also you can see, ये जो right testis है वो जो लेफ्ट टेस्टिस है वो थोड़ा नीचे है एज कम्पेयर टू द राइट वन. राइट वन के यहाँ पे इतना ज्यादा स्पेस है और लेफ्ट में बिल्कुल थोड़ा, तो ये एकदम क्लियर है कि जो राइट टेस्टिस होता है वो थोड़ा ऊपर होता है एंड द लेफ्ट टेस्टिस हैंग्स अ लिटिल लोअर. दो प्राइमरी फंक्शंस ऐसे हैं टेस्टिस के जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. पहला, प्रोड्यूसिंग टेस्टोस्टेरोन. टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है जो कि हमारे टेस्टिस में बनता है. इसके बारे में हमने एंडोक्राइन ग्लैंड्स में पढ़ा था. ये टेस्टोस्टेरोन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे बॉडी में इन अ गुड क्वांटिटी बनना, क्योंकि यही हमारा इस बात का कैपेबिलिटी इंक्रीज करता है कि हमारे अंदर जो हॉर्मोन्स बन रहे हैं, जो स्पर्म्स बन रहे हैं, वो कितने ज्यादा एक्टिव हैं या कितना ज्यादा उनमें कैपेबिलिटी है टू फर्टिलाइज द फीमेल एग्स. प्रोड्यूसिंग स्पर्म्स, ये दूसरा फंक्शन है इसका, लाइक टेस्टिस का, यहीं पे स्पर्म्स प्रोड्यूस होते हैं और यहीं पे टेस्टोस्टेरोन भी प्रोड्यूस होते हैं. इन स्पर्म्स के अंदर होते हैं मेल गैमेट्स, हमेशा याद रखेंगे. द सेमिनल वेसिकल्स आर प्रेजेंट ओवर द प्रोस्टेट लिंक्ड विद द वास डिफरेंस टू क्रिएट द इजैक्युलेटरी डक्ट्स दैट ट्रैवल थ्रू द प्रोस्टेट. द सेमिनल वेसिकल्स एंड प्रोस्टेट जनरेट फ्लूइड Which nourishes the sperm. एक ऐसा fluid बनता है seminal vesicles में जिसको हम लोग semen बोलते हैं, जो कि sperm को nourish करने में help करता है. वो बहुत ज्यादा lubricant होता है और इतना ज्यादा volumize कर देता है sperm को कि it becomes much more efficient for the sperm to travel and reach the female eggs. This fluid provides a maximum volume, as you can see, the maximum volume of the semen wherein the sperm is ejected during ejaculation or fir during the process where this forming of sperm gets ejaculated through the men's body to the female body or the female reproductive part. That thing is called ejaculation of the sperm. In this picture you can see what is urethra, what I was talking about, इसी पाइप के थ्रू, this reddish पाइप, इसी ट्यूब के थ्रू हमारा यूरिन, हमारा सीमेन, हमारा स्पर्म हमारे बॉडी के आउट आता है. दिस इज प्यूबिक बोन, दिस इज ब्लैडर जहाँ पे यूरिन कलेक्ट होता है, एंड दिस इज प्रोस्टेट.
दीज आर टेस्टिकल्स जहाँ पे हमारे स्पर्म्स और टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होते हैं. यूरेथ्रा, इट इज अ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दैट कनेक्ट्स द यूरिनरी ब्लैडर टू द यूरिनरी मीटस. एज आई सेड, जो हमारा एक कनेक्टर है ये रेड वाला जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, ये यूरेथ्रा है जो हमारे यूरिन सिस्टम में कनेक्टिविटी का काम करता है. इट मीन्स द यूरेथ्रा ट्रेवल्स थ्रू द पेनिस एंड इज मेनली इन्वॉल्व इन टू फंक्शंस. ये जो यूरेथ्रा है वो मेल्स में होता है और इसके मेनली टू फंक्शंस होते हैं. यूरेथ्रा भी पीनिस में पाया जाता है. दिस रीजन इज इंक्लूडेड इन द यूरिनरी ट्रैक दैट मे टेक्स यूरिन फ्रॉम ब्लैडर वेयर सीमेन इज इजैक्यूलेटेड. इसके दो मेन फंक्शंस, पहले ये यूरिनरी ट्रैक के पास होता है ब्लैडर, मतलब जहाँ पे ब्लैडर जहाँ पे यूरिन हमारा कलेक्ट होता है वहां से यूरिन को लेके हमारी बॉडी के बाहर फेंकता है. दूसरा सीमेन को भी इजैक्यूलेट करता है. The prostate exists beneath the bladder and covers the urethra. जो prostate है वो bladder के नीचे होता है और urethra को cover करता है. The prostate grows larger with age. जो हमारा prostate होता है वो हमारे एज के साथ साथ बड़ा होते जाता है. और in by chance if something defect is there, तो वो जो prostate है वो ज़्यादा बड़ा हो जाने से urine flow में बहुत ज़्यादा blockage आने लग जाती है. It can block the urine flow through the urethra. Urethra से यहाँ पे ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो यूरेथ्रा को दबा देता है, जिसकी वजह से यहाँ पे एक ट्यूब ही तो है ना यूरेथ्रा, वो दब जाएगा तो वहां से यूरिन का फ्लो नहीं हो पाता है और यूरिनरी सिम्टम्स जो है हमें, प्रॉब्लम्स जो है वो हमें फेस करनी पड़ सकती है. तो दिस वाज ऑल दैट हैपेंस इन द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. Now coming to the female reproductive system. The female reproductive system consists of a pair of ovaries, the left ovary and the right ovary. A pair of fallopian tubes. These are fallopian tubes. ये वाले fallopian tubes होते हैं. These tubes. Okay, which connects the ovaries. ये हमारे ovaries को हमारे यूटरस तक कनेक्ट करके रखते हैं. दिस पार्ट इज कॉल्ड यूटरस. ओविडक्ट्स एंड एक्सेसरी ऑर्गन्स सच एज यूटरस एंड वजाइना एंड दिस पार्ट इज आर वजाइना. हमारे बॉडी के जो बाहर में दिखता है वो होता है हमारा वजाइना. उसके सिवा जितना हमारा बॉडी के अंदर रिप्रोडक्टिव सिस्टम है फीमेल्स का, ये सब बॉडी के अंदर होता है, लोअर एब्डोमिनल की तरफ होता है ये पूरा पार्ट. सिर्फ इतना दूर का पार्ट जो है वो हमें बॉडी के बाहर नजर आता है. फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन कौन से होते हैं? द मेन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन इन फीमेल इज अ पेयर ऑफ ओवरीज. यहीं पे एग्स का फॉर्मेशन होता है, यहीं पे ओव्यूल क्रिएट होता है, यहीं पे ओएस्ट्रोजन नाम का हार्मोन भी क्रिएट होता है. ये सब बहुत इम्पॉर्टेंट है टू रिमेम्बर. ओवरीज के अंदर होते हैं ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर होते हैं एग्स और एग्स के अंदर होते हैं फीमेल गैमेट्स. ओके, प्लीज रिमेम्बर, ओवरीज, ओवरीज के अंदर ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर एग्स, एग्स के अंदर फीमेल गैमेट. तो ये कीप इन माइंड. दे प्रोड्यूस द फीमेल सेक्स सेल्स कॉल्ड एग्स, जिसके बारे में मैं अभी बात कर रही थी, और ओवा, ओवा, ओवम इज ओव्यूल, सब एक है. एंड ऑल्सो प्रोड्यूस फीमेल सेक्स हॉर्मोन्स कॉल्ड एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन. एस्ट्रोजन और ओएस्ट्रोजन सेम थिंग है, तो यहाँ पे दो हार्मोन्स का प्रोडक्शन होता है, ओएस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन. मेल्स में एक ही हार्मोन प्रोड्यूस होता है, दैट इज मेल्स में एक ही हार्मोन प्रोड्यूस होता है, फीमेल्स में दो होते हैं, ओएस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन. मेल में जो हार्मोन प्रोड्यूस होता है उसको हम लोग बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन, जो फीमेल्स में प्रोड्यूस होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ओएस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन. फीमेल एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यूट्रस एंड वजाइना आर द एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन इन ह्यूमन फीमेल्स. एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन कौन से होते हैं? यूट्रस एंड वजाइना, इन दोनों को हम लोग बोलते हैं एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. द यूट्रस इज द साइट ऑफ फीटल डेवलपमेंट एंड वजाइना रिसीव स्पर्म्स फ्रॉम द मेल. इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो यूट्रस है यहीं पे फीटल का डेवलपमेंट होता है, जो एम्ब्रायो होता है हमारा सबसे पहले जो बनता है जाइगॉट फ्यूजन से, देन जाइगॉट हमारा बनता है एम्ब्रायो,
देन एम्ब्रायो जब 3 months का हो जाता है, एज यू नो कि जो फीमेल प्रेगनेंसी पीरियड है इट इज ऑफ 9 months, तो 3 months तक ये हमारा एम्ब्रायो रहता है. एम्ब्रायो के बाद 3 months के बाद इट बिकम्स फीटल. तो ये जो फीटल है एंड देन जब ये न्यू बॉर्न बेबी बन जाता है, लाइक जब रिप्रोडक्शन का प्रोसेस हो जाता है, देन इट बिकम्स न्यू बेबी. ठीक है, तो दिस इज द होल प्रोसेस. तो ये जो जाइगॉट है, एम्ब्रायो बना, एम्ब्रायो से फीटल बना, ये आ जाता है यूटरस में. ठीक है, तो ये सारा प्रोसेस यूटरस में होता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. और वजाइना से इसलिए क्योंकि वजाइना ही एक ऐसा बॉडी पार्ट है जहां स्पर्म का कंसीविंग हो पाता है, रिसीव कर पाता है. जैसे हमने मेल रिप्रोडक्टिव में से पढ़ा था कि स्पर्म इजैक्यूलेट होता है, सिमिलरली वजाइना में रिसीव होता है. मेल इजैक्यूलेट करते हैं, फीमेल वजाइना रिसीव करती है. कमिंग टू द मेंस्ट्रुअल साइकिल, menstruation is the cyclic event of the release of the ovum from ovary and its removal from the body when fertilization does not happen. So menstruation cycle is another process which happens in the female reproductive organs. इसमें क्या होते हैं, वो जो ovums create हो रहे थे ovary के अंदर, वो ovums जो fertilize नहीं हो सके उनको अब body के बाहर करना होगा क्योंकि new eggs का formation होगा उस जगह पे. तो वो जो unused eggs हैं जिनको fertilization का process का benefits नहीं मिल पाया, वो eggs को हमारे body से बाहर निकालने का process है menstruation cycle. During menstruation, the blood reach endometrium of the uterus also breaks down while the ovum is being removed from the body. During the menstruation cycle, हमारे uterus के बाहर एक wall होती है, वो भी break down हो जाती है और उसका भी every month new formation होता है. तो वो जो wall है वो भी टूट के हमारे body के बाहर आती है during the menstruation cycle. टू पिट्यूटरी हॉर्मोन्स, ऐसे दो हॉर्मोन्स हैं जो पिट्यूटरी ग्लैंड, हमारा जो ब्रेन में होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, वो बताता है हमारे बॉडी को कि उसे LH और FSH नाम के दो हॉर्मोन्स सिक्रीट करने हैं जो हमारे इस प्रोसेस में बहुत हेल्प करते हैं. साथ ही साथ जो हमने ऊपर पढ़ा था एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन, ये भी मेंस्ट्रुएशन साइकिल में इनका भी रोल होता है. तो टोटली 4 हॉर्मोन्स ऐसे हैं जो यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, दैट इज LH, FSH, progesterone and estrogen. In humans, the cycle repeats every 28 days. Animals में दूसरा है, but हमें यहाँ पे human beings के बारे में पढ़ना है, इसलिए human beings में ये menstruation cycle every 28 days में repeat होता है. In short, 12 times in a year. Every 28 days में एक बार repeat होता है. In the cycle, in the picture, you can see ये हमारा bleeding cycle है. 7 days or 8 days, if a woman is very healthy and regular to her menstruation cycle, she will bleed for maximum 5 to 6 days. But for a sure shot, it takes 7 to 8 days. Then after fertility phase शुरू होता है, I mean जो पुराने eggs थे वो तो इन days में बाहर आ गए जिनको fertilization का process का टाइम नहीं मिल सका. तो दूसरे एग्स जो बनते हैं उसको हम लोग बोलते हैं फर्टिलिटी फेज. इस समय न्यू एग्स बनते हैं एंड द चांसेस ऑफ रिसीविंग स्पर्म्स इन दिस टाइम इज मोर रिजिड एंड वैल्यूएबल. एंड आफ्टर दैट ये टाइम जो है डिपेंड करता है कि फीमेल बॉडी फिर से रेडी होती है इस टाइम पे ताकि वो दोबारा साइकिल ऑन हो सके. Coming to fertilization, humans reproduce sexually as we are discussing here from starting. The humans जो हैं वो sexually reproduce करते हैं. Asexual reproduction is for some plants. The male produces sperms and the female produces eggs. तो जो male होते हैं वो लोग sperm produce करते हैं जहाँ पे male gametes होते हैं, और जो females होती हैं वो eggs produce करती हैं जहाँ पे female gamete होते हैं. When the sperm fuses with the egg, ये जो sperm होते हैं जब fuse करते हैं egg के साथ, it forms a zygote that gives rise to a new progeny. Progeny का मतलब होता है new baby. तो ये जो sperms होते हैं वो eggs के साथ fuse करते हैं, zygote बनाते हैं. Zygote धीरे धीरे uterus के अंदर हमारा develop करता है, उसको nutrients मिलते हैं, food मिलते हैं, सारे जितने components की उसे दरकार होती है वो सब दिए जाते हैं
ताकि वो न्यू बेबी के फॉर्म में डेवलप कर सके. हियर यू कैन सी दिस इज अ स्पर्म. इसका ये वाला पार्ट जो है इसको हम लोग बोलते हैं हेड. दिस पार्ट इज नोन एज हेड. दिस इज कॉल्ड मिडिल बॉडी. Middle body of the sperm and this is the tail of the sperm. तो ये जो sperm है ये हमारे ovaries के अंदर insert करेगा. यहाँ पे कुछ eggs हैं जिनको वो fertilize करेगा. किसी भी एक egg को fertilize करेगा. Suppose इसको fertilize करता है तो this will become zygote and then zygote से it will become embryo. Okay, now coming to types of fertilization. How many types of fertilization are there? Number one is internal fertilization and number two is external fertilization. Now what happens in internal fertilization? In sexual reproduction, the male inserts the sperms into the female reproductive tract to fuse with the egg. So, जनरली हमने यही पढ़ा है रिप्रोडक्शन में कि फीमेल गैमेट जो होता है जो स्पर्म्स होते हैं वो फीमेल एग्स तक पहुंचते हैं ताकि वो फ्यूजन हो सके और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस हो सके. तो अगर ये जो प्रोसेस है वो फीमेल के अंदर होती है लाइक फीमेल बॉडी के अंदर होती है मदर के वोम्ब में होती है तो इसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन. अगर फर्टिलाइजेशन का सारा प्रोसेस जितना भी है फ्रॉम स्पर्म फॉर्मेशन टू गिविंग बर्थ अप टू द न्यू बेबी जितना भी प्रोसेस हमने पढ़ा वो सब अगर फीमेल बॉडी के अंदर होती है तो उसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन. इट टेक्स अ लॉन्ग टाइम. इट टेक्स ऑलमोस्ट 9 months टू गिव बर्थ टू अ न्यू बेबी बट दिस होल प्रोसेस इज हैपनिंग इन द मदर्स बॉडी. मदर के वोम्ब में होती है सारी चीजें. तो दैट इज इंटरनल फर्टिलाइजेशन. और अगर ये प्रोसेस जो बाहर हो तो उसको हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. ऐसे बहुत कम ऑर्गेनिजम्स हैं जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं जैसे कुछ फिश हैं या फिर फ्रॉग. फ्रॉग के जो एग्स होते हैं या बेबीज होते हैं दैट इज टैडपोल्स. आपने में भी देखा हो कहीं पॉन्ड में या किसी पानी में जो गंदा सा हो किसी एक ऐसा जगह में जहाँ पे बहुत टाइम से पानी जमा हो वहां पे फ्रॉग्स जो हैं वो इस तरह की चीजें करते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं. तो फीमेल्स में यहाँ पे क्या होता है दे डोंट पार्टिसिपेट इन द कंबाइनिंग ऑफ ऑल दीज थिंग्स इन साइड देयर बॉडी. यहाँ पे जो फ्रॉग्स होती हैं वो अपने एग को पानी में छोड़ देती हैं. कुछ दिन बाद मेल फ्रॉग आता है और वहां पे अपना स्पर्म रिलीज कर देता है. तो पानी के ही अंदर जितने भी एग्स थे और जितने भी स्पर्म्स थे अगर वो फ्यूज किए तो प्रोडक्शन होगा, रिप्रोडक्शन होगा, जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, वो टैडपोल्स को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा. अगर नहीं हुआ तो इट विल एंड ओवर देयर. तो मैक्सिमम चांसेस होते हैं नहीं हो क्योंकि अगर फ्यूज कर भी जाते हैं जाइगोट बन भी जाते हैं तो कई सारे आउटर सोर्सेज हैं, आउटर ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो उनको खा जाते हैं. तो दिस हैपेंस ओवर देयर व्हेन द फ्यूजन ऑफ स्पर्म एंड एग टेक्स प्लेस आउटसाइड द फीमेल पेरेंट. फीमेल पेरेंट के बाहर जब होता है जितना भी प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन है इट इज कॉल्ड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. ओनली अ माइनॉरिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स. माइनॉरिटी मतलब बहुत कम क्वांटिटी के ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि इस तरह के गैमेट फ्यूजन में पार्टिसिपेट करते हैं जैसे कि फिश एंड फ्रॉग्स. हियर द फीमेल पेरेंट डिपॉजिट्स हर एग्स इन द प्लेस एंड लेटर द मेल पेरेंट. पहले यहाँ पे एग्स प्लेस कर देती है. सपोज ये एक पॉन्ड है यहाँ पे फीमेल आके अपना एग्स को छोड़ के चली गई. ठीक है कुछ टाइम बाद ये फीमेल ने यहाँ पे छोड़ के चली गई. ठीक है फीमेल गैमेट है. फिर कुछ दिन बाद मेल गैमेट आया और यहाँ पे अपना स्पर्म्स भी छोड़ के चला गया. अब क्या हुआ ये दोनों यहाँ पे फ्यूज कर गए और चांसेस ऑफ बिकमिंग द जाइगोट हैपेंड हियर. लेकिन ये कुछ भी यहाँ पे जो हो रहा है वो फीमेल बॉडी के अंदर नहीं हो रहा है पॉन्ड में हो रहा है या लेक में हो रहा है जो भी जहां पे भी हो रहा है पानी में. तो आउटसाइड द बॉडी हो रहा है.
गैमेट्स दैट फ्यूज एक्सटर्नली हैव टू फेस मेनी चैलेंजेस, बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं इनको, सिंस एग्स एंड स्पर्म्स आर डिपॉजिटेड इन द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. ये जितने भी स्पर्म्स होते हैं या एग्स होते हैं वो सर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में है, खुली हवा में है, द चांसेस ऑफ फ्यूजन इज वेरी लेस. प्रीडेटर्स मे ईट एग्स एंड द जायगोट दैट इज फॉर्म्ड. To compensate for this loss, organisms like fish and frogs lay hundreds of eggs at a time. So ये जो एक loss होता है ना, of course अगर किसी भी female frog ने वहाँ पे eggs डाला है और कोई outsider आके उसको खा जा रहा है तो वो तो mother का loss है. तो इसीलिए वो लोग इसके compensate में वहाँ पे बहुत सारे eggs करते हैं कि कुछ ऐसे eggs हो शायद जो zygote बन जाएं, zygote बनने के बाद भी बच जाएं. राइट, इन ह्यूमन बीइंग्स मोस्टली या तो सिंगल बेबी होता है या डबल बेबी होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ट्विंस, या फिर तीन बेबीज होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रिपलेट्स. तो फीमेल्स में जो मेल फीमेल्स होते हैं, ह्यूमन बीइंग्स जो होते हैं, उनमें चांसेस होती है कि या तो एक या दो या तीन एग्स ही फर्टाइल होंगे. तो वहाँ पे इतने ही एग्स होते हैं जितने फर्टाइल हो सके, बहुत ज़्यादा एग्स का प्रोडक्शन नहीं होता है फीमेल्स में. और इसमें भी चांसेस होते हैं कि जो स्पर्म्स हैं, जो स्पर्म्स आ रहे हैं, वो कितने सारे एग्स को फर्टाइल करेंगे. ठीक है, अगर ट्विंस को करते हैं, दो एग फर्टाइल होता है तो ट्विन बेबीज भी हो सकते हैं. यहाँ पे चांसेस ज्यादा होता है लॉस का, इसीलिए जो फीमेल्स होती है वो बहुत सारे एग्स रिलीज कर देती हैं ताकि कोई ना कोई तो जन्म ले सके. तो दिस वाज ऑल इन द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन. हमने ये पढ़ा कि ह्यूमन बीइंग्स में कितने तरह के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, उन सारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का क्या क्या काम है और वो किस तरह से वर्क करते हैं और किस तरह से ये पूरा प्रोग्राम शेड्यूल्ड होता है ताकि एक न्यू बॉर्न बेबी का बर्थ हो सके. आई होप दिस टॉपिक इज वेरी मच क्लियर नाउ. इन द फर्दर वीडियोज वी विल बी डिस्कसिंग द फर्दर टॉपिक्स रिलेटेड टू द रिप्रोडक्शन ऑफ ह्यूमन बीइंग्स और द fertilization of human beings. Keep continuing watching our videos and thank you for watching.